दोस्तों, क्या आप जानते हैं अग्निपथ हिंसा में 1000 करोड़ से अधिक की संपत्ति तबाह हुई है, जिसमें 21 ट्रेन जलाई गई। 12 करोड़ प्रति इंजन की कीमत, 2.5 करोड़ प्रति एसी कोच और 2 करोड़ प्रति स्लीपर कोच। 922 मेल एक्सप्रेस ट्रेन रद्द हुई। 12 लाख लोगों को यात्रा रद्द करनी पड़ी। इसके साथ ही 70 करोड़ रुपए रिफंड करने पड़े, जिसकी वजह से 1 करोड़ की तबाही हुई है। ऐसे ही और नए फैक्ट्स जानने के लिए वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को दबाएं।